अगर आपको लंबे समय से सर्दी खांसी जुखाम की समस्या बनी हुई है, वो ठीक नहीं हो रही है, उसको ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय है एलोवेरा। आपको 1 चम्मच की मात्रा में एलोवेरा का गूदा लेना है। उसमें थोड़ी सी मात्रा में सेंधा नमक मिला लीजिए और 5 ग्राम मुनक्का लीजिए। सुबह खाली पेट सेवन करें, शाम को खाली पेट सेवन करें। आपको लगातार 1 महीने तक सेवन करना है। अगर बच्चा है तो उसकी मात्रा आधी कर दें, आप देखेंगे समस्या दूर हो जाएगी।